नमस्कार जय जगन्नाथ मु पद्मिनी आपण मानकु स्वागत करछि मोर ओडिया चैनल रे। तेबे दर्शक बंधु आज मु नेकी आछि गोटे चा बा काढ़ा जोटा पीले आपण जेकोसी ज्वर थंडा काश कफ छिंक बा मुंड बिंधा नाकरु पानी बाहर जेकोसी ज्वर इत्यादि मुक्त पाई सहित निजर इम्यूनिटी बढ़ाई पारे बॉडीर शरीरर ता सहित जदि वेट लॉस करने चाहते वेट लॉस करें पाचन शक्ति को बढ़ाई पारे हजम शक्ति बढ़ आपण एकदम बॉडी स्ट्रांग हम हेल्दी हम। तेज चलते भिडियोटी आरंभ करनवा। से आम चूली जलेबा और गोटे बेलारे गोटे ग्लास पानी गरम करवा और गोटे गोटे करी इंग्रेडिएंट्स बा जिनस आम पकेबा जोटा कि आम हेल्थ को भल रखिबो ता सहित आम इम्यूनिटी को बढ़ाइबो ता सहित जेकोसी ठंडा काश कफ ज्वर छिंक इत्यादि मुक्ति दे पार। तेज दर्शक बंधु एवं चलती आम कोरोना भय कोरोना मध्य चा पीले आपड़ मुक्ति पाइपर और देह को सुस्थ रखिपारे। तो प्रथम इंग्रेडिएंट्सटी मुझे पकाउची कला गोलमरीच जोटा कि निश्चित कफ काशरू आमको मुक्त रखे और आमको सुस्थ रखे वेट लॉस करिबारे साहाय्य करे। सेकेंड एठी मु देउची लवंग 4-5टा लवंग रे रही न्यूट्रिएंट्स हाई एंटीऑक्सीडेंट जे कि कैंसर रु हमको रक्षा करे ता सहित बैक्टीरिया को मारी दिए आम हेल्थ लिवर हेल्थ को इम्प्रूव करे ब्लड प्रेशर ब्लड सुगर को कंट्रोल करे ता सहित आम हाड़ को स्ट्रॉन्ग करता है आउ जदि पेटरे माने जंत्रणा रोथो ताकू ठीक करता। तेबे एथिरे मु ऐड करली अदा निश्चित भाव में आम पाचन शक्ति को भल करे बढ़ाई थाए आमर हजम शक्ति को ता सहित तंटी जदि घेर होथबो अदा ताकू भल करथाए काश कफ को भल करथाए। जदि आपण पाखरे सुंठी अछि सुखिला अदा अछि ताले ताकू प्रयोग करि परंती। तापरे मु एथिरे ऐड करली तुलसी पत्र निश्चित भाव में आमर काश कफ इत्यादि को भल करथाए ज्वर को भल करथाए। एथिरे अछि एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी जोटा कि आमको सुस्थ रखिबारे सहायता करे। तापरे मु एथिरे ऐड करुछि जीरा गोटे चामच। जीरा आमर डाइजेशन पावर बा हजम शक्ति को बढ़ाई थाए। एथिरे बहुत परिमाण आयरन अच्छी ता सहित ये डायबिटीज को हेल्प करता है ब्लड कोलेस्ट्रॉल को हृदय रोगी मन को ठीक करता है भल रखी था वेट लॉस कराए ता सहित आम बोन को हाड़ को स्ट्रॉन्ग करे। तापर मुझे ऐड कर गोटे चामच हलदी रे निश्चित भाव में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज अच्छी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज अच्छी जोटा कि आमको आम ब्रेन को ठीक रखता है ता सहित आमको इम्यूनिटी पावर बढ़ाई थाए आम हाड़ को स्ट्रॉन्ग करता है ता सहित आम हजम शक्ति को बढ़ाई थाए। तापर दीटा गुजराती को ऐड कली। गुजराती आम मन को प्रफुल्ल करता है आम ब्रेन को एक्टिवेट करे कहीं आम प्राय मन दुख रोचे घरे रोचु बसी बसी घरे बोर हेलुनी तो मन को फ्रेश करने दीटा गुजराती ता सहित गोटे चामच गुड़ ए काढ़ा को मीठा कर सहित गुड़र जो गुड प्रॉपर्टीज ए काम कर गुड़ आमको पेट ठंडा कर साहाय्य करे गुड़ आमर हेल्थ को ठीक रखे ता सहित काश होथुवा कफ होथुवा लोक मानी ठंडा रोथुवा लोक मानी गुड़ बहुत उपकारी। तो एमती करके भल भाव में आम फुटे नवा भल भाव फुटीगला पानी जो आम अधा हो ऐड करवा 2टा डालचीनी टुकड़ा आमर वेट लॉस कर साहाय्य करे आमर डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक रखे माने हजम शक्ति को बढ़ाई था सहित डायबिटीज लोक मान डालचीनी बहुत भल कहीं मीठापण थाए तो डायबिटीज लोक मान किसी प्रॉब्लम नहीं डायबिटीज लोक मैंने आपको खाई पारे डायबिटीज लोक मान डालचीनी खाइबा बहुत उपकारी यार को प्रमाण हो सारी। तेज यहीपरि भाव में भल भाव में आम फुटे नवा 5 ରୁ 10 मिनिट डालचीनी पकई सारापर फुटी नेला आम ठंडा करने छाड़ीदे किंतु पूरा ठंडा करवानी नख उषुम थी आम पीवा। तो निश्चित भाव में फुटी फुटी आमर पानी अधा हो गलानी सबू जो जी आम जिनस ऐड कले तार प्रॉपर्टीज पानी रे ऑलरेडी मिस सारानी। तो एबे ठंडा करनवा तो टिके गाढ़ होला पर्यंत फुटेबे तो द्वारा कौन हम कि जहाँ भी प्रॉपर्टीज गुण थी से मिक्स हम भल भाव से आमर
इम्यूनिटी बढ़ाया साहाଯ୍य करिवो। ता सहित काश जेकोसी काश ज्वर थंडा होना कहीं जिते काश जो पुराणा होता आपन आपको यही काढ़ा द्वारा ताकू भल करेंगे 100% क्लियर करेंगे। आटा बहुत उपकारी निजे के पीकी देखु एटलिस्ट गोटे सप्ताह पीकी देखले आप निश्चय जानीपारे आपन को यही चा आमको केते स्ट्रॉन्ग कर हाड़ को स्ट्रॉन्ग कर जदि गोड़ बथा हो अंटा बथा हो ताकू भल कर सहित या ब्लड प्रेशर हूँ कि डायबिटीज पर्सन हूँ समस्ते पी पारे छोट छुआ भी आपको पी पारे कहीं मीठा भी कराई गुड़ पकईकी। तो आपड़ चाहिए जदि ए गोटे चामच महू मिसेकी पी पारती। तो ये आम अलरेडी भल भाव फुटीगला मुझे थंडा करनी टिके नख उषुम अच्छी देखिए धुआं उठी। तो आम ए छानी छाणिकी गोटे कप जदि बेसी होती आप दी जन 3 जन को पी पारे। तो एमती पी पारे छुआ मान को जदि दवाई चाहूए तो महू मिसेकी गोटे चामच दे पारती। महू मिसेले किसी खराब हेनी सी भी आहरी आमर थंडा काश कफ भी महू उपकारी होता है। तो जदि ऑर्गेनिक हो भल प्योर महू होता भल कम कर। तो ये मो छुआ मान भी देवी से महू ये रखी। तो ये कोरोना टाइम चलती प्राय काश ज्वर कफ ही हो जाऊँगी। तो जदि आम निजक भीतर स्ट्रंग रखा ताले कोरोना हेले आम टक्कर दे पारिबा फाइट करि परिबा और सुस्थ रही परिबा। काढ़ा पीले आप वेट लॉस करि परिबे माने वेट को बैलेंस करि परिबे ना बेसी हबो ना कम हबो ओबेसिटी रक्षा पाई परिबे। आशा करछि ए भिडियोटी आपको भल लगी आपणकर यूजफुल होइथिबो। तेबे दर्शक बंधु ये बहुत उपकारी काढ़ा आपको निश्चय बनैकी पियंतु और निजक सुस्थ रखंतु। ए वीडियो देखिथिबारु बहुत बहुत धन्यवाद। पुणी देखा नुआ के सहित। नमस्कार, जय जगन्नाथ। जदि वीडियो भल लगे ताले लाइक करेंगे, चैनल को निश्चित सब्सक्राइब करेंगे।